क्या आपने कभी सोचा है कि आसमान से पानी गिरता कैसे है? बारिश कोई जादू नहीं है, ये एक साइंटिफिक प्रोसेस है। जब सूरज की गर्मी समुद्र, नदी और झीलों के पानी को गर्म करती है तो पानी भाप बनकर ऊपर उठने लगता है। इसे वाष्पीकरण इवापोरेशन कहते हैं। ये भाप ऊपर जाकर ठंडी हवा से मिलती है और छोटे छोटे पानी की बूंदों में बदल जाती है। इसे संघनन कंडेंसेशन कहते हैं। ये बूंदें मिलकर बादल बनाती हैं। जब बादल बहुत भारी हो जाते हैं तो पानी की बूंदें जमीन पर गिरने लगती हैं। इसी को हम बारिश कहते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को जल चक्र वाटर साइकिल कहा जाता है। यानी जो पानी जमीन से ऊपर गया था वही वापस धरती पर आ गया। प्रकृति का अपना सिस्टम है और वो कभी फेल नहीं होता।